फ्रेंड्स, ना तो पहले बहुत ज़्यादा सर्जरियाँ होती थी, ना ही पहले कई हाईटेक मशीनें होती थी, एमआरआई वगैरह जिस तरीके से आजकल फैशन में है। पहले इतने ऑपरेशन नहीं होते थे, फिर भी पेशेंट ठीक होते थे। उसमें कई बार कुछ ऐसी टेक्निक्स भी होती थी जो पहले भी करते थे, आज भी करते, जैसे हम कायरोप्रैक्टिस करते हैं, जिसके कारण बॉडी का या वर्टिबल कॉलम का मिस अलाइनमेंट हुआ हो या कंप्रेशन हुआ है, कायरोप्रैक्टिस से ठीक कर सकते हैं। बैक के लिए मैं आपको एक छोटा सा डेमो दे रहा हूँ। करवट लीजिए, करवट लेना है। हाथ को यहाँ, बॉडी को बिल्कुल ढीला रखना है। वेरी गुड। इधर साइड, नीचे वाला पैर सीधा, इस तरीके से रिलैक्स बॉडी। 1 2 3, वेरी गुड, डन।